यार किसी ने बताया ही नहीं, हम न्यू मॉम्स की डिक्शनरी में ये वर्ड हमेशा होता है। लास्ट विंटर मैं भी इसी टेंशन में थी कि अपने न्यूबॉर्न बेबी जोजो को ठंड से कैसे बचाऊं, बट टचवुड मैंने जो रूटीन फॉलो किया उससे पूरी सर्दी, ना जोजो को खांसी हुई ना जुकाम। सुबह उठते ही बच्चे को पहले तो पूरी तरह से कवर कर दो। 1 या 2 घंटे बाद गुनगुने पानी में सिर्फ 5 से 7 मिनट के लिए नहलाओ। और सबसे बड़ा सीक्रेट है धूप, जी हाँ सनलाइट। बच्चे को नहलाने के तुरंत बाद 5 मिनट की सनलाइट जरूर दिखाए और उसको गुनगुना दूध पीने के लिए दें। बेबी के हाथ पैर ठंडे ना होने दे। और मॉम्स, आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट और डीएम करके पूछ सकते हैं। फॉलो फॉर मोर, इट्स योर मोमो।